Hello and good morning to all my dear friends. Welcome to my YouTube channel HVAC Healthy Environment. तो फ्रेंड्स today's topic is very important कि how to calculate a load for each room. एक्चुअली में ये क्वेश्चन हमारे दिल्ली के रहने वाले सलमान भाई ने किया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये कि किसी भी रूम का आप हीट लोड कैलकुलेशन कैसे करेंगे। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये एरिया मेथड, ये थंब रूल का एरिया मेथड आपको दिखाया जा रहा है और वॉल्यूम मेथड भी आप देख सकते हैं जिसके जरिए से आप जो है लोड को कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसे फ्रेंड्स मैं आपको क्लियर कर दूं कि किसी भी रूम का जो लोड होता है उसे निकालने के लिए हम लोग 4 मेथड का यूज़ करते हैं। पहला है ओ जनरल मेथड, दूसरा है E20 जो कि हम लोग जनरली इंडिया में यूज़ होता है, और तीसरा है हैप यानी आवर एनालिसिस प्रोग्राम, और चौथा है थंब रूल जो कि अप्रॉक्सीमेटली निकालने के लिए अप्रॉक्स में हम लोग निकाल लेते हैं इससे कि कितने टन का जो है किसी भी रूम के लिए हम एसी का यूज़ करेंगे। तो थंब रूल भी जो होता है ना वो 2 टाइप्स में होता है, 2 मेथड में होता है, एक एरिया मेथड और दूसरा वॉल्यूम मेथड। फ्रेंड्स आज जो हम लोग बात करेंगे वॉल्यूम मेथड के बारे में बात करेंगे कि वॉल्यूम मेथड की मदद से हम लोग किसी भी रूम का जो लोड है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नीचे दी गई बेल की घंटी को जो है ज़रूर दबा दें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स बता दूं आपको कि वी कैन फाइंड लोड फॉर ईच रूम बाय 2 मेथड्स। फर्स्ट वन इज एरिया मेथड एंड सेकंड वन इज वॉल्यूम मेथड। तो नाउ वी आर कैलकुलेटिंग बाय वॉल्यूम मेथड। फर्स्टली वी विल सी फॉर्मूला। ओके, तो अब हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स फॉर्मूला GF। ये क्या लिख रहे हो भैया, हमारे सब्सक्राइबर जो है गलत सोचेंगे। GF बोले तो माइंड में एक ही चीज़ आता है गर्लफ्रेंड, बट हेयर GF स्टैंड्स फॉर जनरल फार्मूला। तो जनरल फार्मूला हम लोग देखेंगे टनेज निकालने का, अंडर रूट क्यूब रूट वॉल्यूम ऑफ रूम अपॉन 10। इसकी मदद से हम लोग जो है किसी भी रूम का लोड निकालेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है HVAC फील्ड का, खास करके डिजाइनिंग के फील्ड में जो बंदे काम कर रहे हैं उनके लिए तो टॉपिक वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे सपोज हमने मान लिया कि रूम का जो लेंथ है 20 मीटर है, ब्रेथ 20 है, हाइट 20 है, तो वॉल्यूम ऑफ रूम निकाल लेंगे हम लोग लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू हाइट, और इसको जो है फॉर्मूला में पुटअप कर देंगे। तो TR इज इक्वल टू अंडर रूट क्यूब रूट 20 इंटू 20 इंटू 20 अपॉन 10। तो हमारा फाइनली जो आंसर आ जाता है वो आ जाता है 2 टन। टनेज ऑफ रेफ्रिजरेशन इज इक्वल टू 2 टन। तो ये फाइनली तो हमारा आंसर आ गया कि किसी भी रूम में जो है हम जो निकालेंगे 20 बाई 20 का उसमें 2 टन का AC लगेगा। लेकिन इसमें कुछ कंडीशंस भी अप्लाई होते हैं कि इसमें डायरेक्ट सनलाइट नहीं आना चाहिए, रूम जो है ग्राउंड फ्लोर पे होना चाहिए, तीसरा इसमें 2 पर्सन होना चाहिए, 2 पर्सन से ज़्यादा होगा तो फिर ज़्यादा टनेज का हमको मशीन रिक्वायर्ड करना पड़ेगा, चौथा जो है किचन अटैच नहीं होना चाहिए। अगर ये सारे क्राइटेरियाज अगर फॉलो नहीं कर रहे हैं तो 1 पर्सन के लिए 600 BTU हमें ऐड करना पड़ेगा। अगर 2 पर्सन से ज़्यादा है, मान के चलते हैं 4 पर्सन अगर है तो 2 पर्सन को तो माइनस कर दीजिए, और बाकी जो 2 पर्सन है उनके लिए 600 प्लस 600 यानी 1200 BTU अलग से ऐड करना पड़ेगा। किचन अगर है रूम में अटैच तो उसके लिए 4000 BTU ऐड करना पड़ेगा। अगर कोई सनलाइट अगर आता है रूम में तो उसके लिए टोटल BTU का 10% हमें और ऐड करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल अभी 2 टन का मशीन अभी 2 टन अभी निकाले थे हम लोग, तो 1 टन में 12000 BTU होता है, तो 2 टन में 24000 BTU। अगर रूम में हमारा सनलाइट भी आ रहा है तो 24000 का 10% जितना होगा उतना BTU हमें और ऐड करना पड़ेगा। ओके, तो लोड निकालने के लिए मैंने आपको शॉर्ट में समझाने की कोशिश की है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग 1 बाय 1 सारे मेथड को डिटेल्स में स्टडी करेंगे। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय दिस वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए